झलकों पर आप लोगों का स्वागत है। तो आज मैं आया हूँ यूनुस खान के कार्यालय। यहाँ की भीड़ की राय लेने के लिए आखिरकार भीड़ चाहती क्या है। निर्दलीय चुनाव लड़वाने के मूड में है भीड़। तो यहाँ तमाम लोगों से मैंने करीब करीब राय ली है। तो लोग यही चाहते हैं कि यूनुस खान इस बार डीडवाना विधानसभा से निर्दलीय चुनाव लड़े और हम उनके सपोर्ट में हैं, ऐसा जनता का कहना है। तो यहाँ कुछ लोग खड़े हैं। जय यूनुस तय यूनुस। आपने कहा है? आपने कहा पहली बार मंत्री जी वोट दे रहा है। कांग्रेस यहाँ पहली बार वोट दे रहा है मंत्री जी। अच्छा, आपने कहा है? बिल्कुल यूनुस खान के तैयार हम। कितना वोट आओ जीतो? 20,000 से। हाँ, आपने कहा है? फुल सपोर्ट और 100% जीत और 35,000 वोटों से जीतेगा इंशाल्लाह। अच्छा, तो लगातार यूनुस खान की मांग हो रही है। आपने कहा विचार है? इंशाल्लाह यूनुस खान जिंदाबाद, जीतेंगे इंशाल्लाह। कितना वोट आओ जीतो? अनलिमिटेड। टक्कर में कौन है? कोई नहीं है टक्कर में, कोई नहीं है। टक्कर में दोनों पार्टी नहीं है और यूनुस खान ही जीतेंगे यहाँ से डीडवाना से। कौन है टक्कर में? टक्कर में कोई बोला गया यूनुस खान आई 101%। कौन है टक्कर में? टक्कर में आ जाएगा, चक्कर में चढ़ गया। अच्छा, टक्कर में आ जाएगा, चक्कर में चढ़ गया। 101% यूनुस खान आई टक्कर वाले चक्कर में। हाँ, किन जिता रहे हो? यूनुस खान जिंदाबाद। आपा किन जिताबाद। तो लगातार लोग यूनुस खान की करें। हाजी जी किन जीता हो? काय लगे? मौसम बिगड़ने वाला है, यूनुस खान आने वाला है। 11:15। अच्छा, झलका दिया आज तो तो सभी यहाँ पर आए हुए सभी लोग निर्दलीय चुनाव लड़वाने के किन जीतो? यूनुस खान ने जीता। यूनुस खान ने किन जीतो? यूनुस खान। मामलों कैसा लगा? यूनुस खान जी 100% जीते। अच्छा, ओके के चलो काय विचार है? कौन जीत बड़ो है? डीडवाना की एक ही आवाज, यूनुस खान, यूनुस खान। यूनुस खान जी खड़ा तो हो रहा है ना जी बिल्कुल। हाल घोषणा तो कौन करी? घोषणा कर दी, थोड़ा रुको, सफर करो 5 मिनट। निर्दलीय कन्फर्म है? कन्फर्म। भाई साहब काय मामलो है? काय मामलो चले? बढ़िया चाल रही मामला तो किन जीतो? आयो बस मत जीता दिया नहीं जीता और दूसरा नहीं जीता। हाल खड़ा तो कौन है आया? वो जे खड़ो मत खड़े हो बने आटा डीडवाना। बाबा जी काय मामलो है? बढ़िया। काय नाम है? मंगलाराम जी के यूनुस खान जी। हाँ यूनुस खान जी काय मामलो है? बढ़िया बढ़िया। निर्दलीय खड़े होगा कि कह दियो क्या? हो हैं? हो आपको काय मामलो है? बढ़िया है यूनुस खान ना। हैं? बढ़िया बढ़िया। हाँ, काय विचार है? विचार बढ़िया ही है। बेटा किसी काम है? छोटी बेरी है। अच्छा अच्छा, निर्दलीय खड़ा हो रहा है क्या? निर्दलीय। हाल जी पूछ लियो हैं? पक्का। कितना वोट हो जीतो? है ना 20,000 वोटों। बाजे काय माहौल लगे? काय माहौल लगे? धनका जी के कौन माहौल धन जी के माहौल थे बताओ। तो माहौल शादी का दिखते रुपये माहौल है तो निर्दलीय घोषित कर दियो क्या खड़े होने की? हाँ निधि घोषित कर दियो यार फाइनल है चुनाव जीत नहीं फाइनल है। हाँ कर दियो एक तरफा होगा, एक तरफा। एक तरफा ही है, यूनुस का एक तरफा ही है। काय नाम आपनो? रमेश लाल। बढ़िया मामलो। बढ़िया है। किन जीतो? यूनुस खान जी। निर्दलीय जीतो दियो? हो की टक्कर कौन ले? टक्कर तो कांग्रेस नहीं और कौन नहीं। कांग्रेस ले? हाँ यूनुस खान, हैं? यूनुस खान जीती। पापा यूनुस खान जीतेंगे, वोट तो लागे थे? बिल्कुल लगे साहब, फर्स्ट वोट है ना। आपने कहा रहा? सोलेट जीते यूनुस खान जी की। मंत्री जी की सोलेट जीते जीता हरा बड़ो कोई मंत्री जी ने पिछली साल मतलब ठोक गलत गाल दिया नहीं तो जीतेड़ा यार कोई दिक्कत को नहीं। भाजपा टिकट काटी को असर पड़ सी के? वो तो फुल असर पड़ गया। भाजपा टिकट काटी भी भाजपा टिकट काटने को असर दिखाने वास्ते जनता इकट्ठा हुई है। डीडवाना जनता सब समझ गई कि भाई योग्यता के लायक आदमी है। भाजपा टिकट काटी, इसका असर पूरे राजस्थान में पड़ेगा। इसका असर यूनुस खान 100% जीत है, 100% जीत है बस। आपने कहा रहा है?
मंत्री जी डीडवाना से चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव जीतेंगे भी, ये राय। आपने कह रहा है किन जीतो यूनुस खान कहते यूनुस का मंत्री हाँ वोट दे एक कोने दो दे सके। बीजेपी और कांग्रेस वाले दोनों ने दुनिया को बराबर आएगा, मंत्री जी के अकेले का वोट आएगा। ऊपर कला काय मामलो है बहुत बढ़िया मामला है पत्रकार साहब। किन जीतो कता वोटो जीतो यूनुस खान 51,000 वोटों। सेकंड कोण रे अब सेकंड कर दोनों बराबर 51,000 में मेरे तदी का दोनों। अच्छा दुनिया ने 51 में समझो हाँ और एन दे 1,01,000। काय नाम आपनो छोटा राम मेला आ भीड़ बहुत बढ़िया भीड़ है, 20-25 हजार की भीड़ है कम कम। हाँ आपने कह रहा है आपने कहा एक ही भाई यूनुस खान। कह रहा है यूनुस खान आपने यूनुस खान ही काय नाम है इस्माइल यासीन का यूनुस खान ने जीता और वो जीती। बोलो बीजेपी कांग्रेस दुनिया का शोबड़ा साहब है डीडवाना। अच्छा नाम क्या है बेगराम है। आप लोग यूनुस खान लियाकत यूनुस खान अच्छा आपने यूनुस खान बोलो यूनुस खान। अब एक लास्ट स्पेसिस, ना हिंदू बुरा है ना मुसलमान बुरा है, ना हिंदू बुरा है ना मुसलमान बुरा है, जो बुरे भी है वो इंसान बुरा है। ठीक भैया। हाँ आपा किन जीता यूनुस खान, आपा यूनुस खान। वोट लगेगा वोट तो लगे ही है, वोट तो लगे ही है। आपा किन जीता यूनुस खान यूनुस खान, यूनुस खान। 50,000 वोटों। बुजुर्ग हैं उनसे पूछना चाहूँगा किस मुद्दों पर वोट दे रहे हो वोट यूनुस खान पर दे रहे हैं, यूनुस खान जी पर दे रहे हैं। मुद्दा क्या है? निर्दलीय पार पटक देंगे हाँ निर्णय जिताएंगे। कितना वोटों जिता रहे हो 1,00,000 वोटों। 1 लाख वोटों हाँ तो बस में लाड लाला मजा करो, लाला मजा करो। बीजेपी हाँ कांग्रेस दोनों मजा करो नहीं, चेतन जी अभी दोनों मजा करो। टेकिन जीतो यूनुस खान, यूनुस खान जीता क्या ना यूनुस खान जीतेगा। आपा यूनुस खान जीते साहब में तो 1,00,000 वोटों में जीता। 150 का साहब आपड़ो काय माहौल है और जो कोई हिंदुस खान जी जीत निकली चतन रोटी आ रही पक्का ही है। जीतू बना जीत ही मतलब हाँ कौन जीता है? तू तो एक ही है। मार तो मंत्री है खास आदमी, अच्छा जो काम करेगा वो मंत्री करेगा। आपने कह रहा है भाई किन जीतो किन जीतो मैं तो यूनुस खान जीता हूँ साहब। टक्कर में कौन रहती हैं? टक्कर में कौन रहती ये दोनों जाई घर आपके दोनों जासी कर नहीं 2 नंबर पर कौन रही हैं? 2 नंबर पर पहला नंबर पर ऋषि यूनुस खान, यूनुस खान पहला नंबर पर ऋषि। भाई साहब आपने कह रहा है किन जीतो जीतो आ रहा है यूनुस खान जीती यूनुस खान ने जीतना है भाई साहब। हाँ भाई बताओ हाँ जीत पक्की है, मंत्री जी की जीत है। तो युवा वोटर यहाँ पर बहुत ज्यादा है और युवाओं की मांग है सर्वप्रथम यूनुस खान। और कोई बोलना चाहता है भाई आपकी राय रखो बताओ भाई साहब। कोई यूनुस खान। यूनुस खान को जिताना चाहते हैं। यूनुस खान आना चाहिए सीडवाना के अंदर। निर्दलीय में पार हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल। आपको कैसा लगता है कौन आना चाहिए? बिल्कुल निर्दला में यूनुस खान ही जीतेंगे। हेलो हाँ जी सर, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि यूनुस खान ने जो पिछले 10 सालों मैं जब से समझदार हुआ हूँ उस टाइम से मैं यूनुस खान जी को ही देख रहा हूँ। और इससे जो पिछला कार्यकाल रहा ना वो यूनुस खान का वो सर्वश्रेष्ठ रहा। पिछले 5 साल में उन्होंने इतना कार्य किया, आज उसकी बदौलत आप यहाँ भीड़ देख रहे हो। बिल्कुल बिल्कुल। किस प्रकार आप यूनुस खान के हाँ यूनुस खान के बारे में त्रिकोणीय मुकाबला होगा या एक तरफा मुकाबला होगा? एक तरफा होगा यार। क्या नाम है आपका? दयालाराम। दयालाराम। तो निर्दलीय चुनाव लड़वाने की हाँ इच्छा है क्या आपकी? अच्छा पूरी। आपकी क्या राय है कौन जीतेगा? यूनुस खान। यूनुस खान। आपका नाम? प्रेम नाम है प्रेम प्रेम राम जी, कैसा मुकाबला होने वाला है इस बार? मंत्री जी जीती यूनुस खान। किस मुद्दे पर वोट दे रहे हो यूनुस खान को? विकास कर रहे हो, विकास अच्छा करो। आपकी क्या राय है? क्या नाम है? अयूब खान। यहाँ किस लिए आए हो? मंत्री जी के लिए। वोट के लिए? हाँ जी। त्रिकोणीय मुकाबला होगा या एक तरफा होगा? एक तरफ आया होगा।
आपकी क्या राय है? यही राय है कि मंत्री बहुमूल्य वोटों से जीते और उनको हम समर्थन दे रहे हैं, इसीलिए सबको यही आवेदन है कि सब अपना अपना जगह पर वोट दे और मंत्री जी को जिताकर भाई उम्मीदवार बनाए। भाई साहब आपकी क्या राय है मंत्री जी के बारे में? क्या मंत्री जी सचमुच में जीतेंगे यहाँ से? बिल्कुल जीतेंगे। विकास पुरुष है, डीडाना बहुत विकास कराया है, विकास के दम पे पूरी जीतेंगे बिल्कुल। नाम क्या है आपका? कहाँ रहा है? राय तो मंत्री जी ने वोट दिया वहाँ जीता कम 30,000 ऊपर वोटा हूँ। हाँ जी। कोने मुकाबला फिर भी मंत्री कैसे जीते? जीती कांग्रेस और टक्कर ले सके ले वो तो अपने खान पर है निर्भर और 30,000 ऊपर वोटा हूँ मंत्री साहब। कितनी पब्लिक आपके हिसाब से? पब्लिक है कम से कम तो 20,000 से ऊपर। गाड़ियों की संख्या कितनी थी? गाड़ियाँ तो कुचामन से डीडवाना तक गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ थी। कम रेला रेला समझ में नहीं आया। रेल थी रेल पूरी जबरदस्त। अच्छा आप बताओ। हाँ बताओ नहीं बताओ किन मुद्दों को लेकर वोट दे रहे हो? वोट तो सुयोग्य है। मंत्री ने काम किया, अच्छा शासन किया, अच्छा विकास का कार्य किया, सभी समाज को साथ लेकर चलने वाले, जाति धर्म का भेदभाव नहीं रखते। नाम क्या है आपका? रामचंद्र लेगा तोशिना से, इसलिए हर गांव साथ है। हर गांव से पूरा समाज सब जनता साथ है हर गांव और बहुत भारी मतों से जीतेंगे ये। 36 कौम का साथ है पूरा। 36 कौम तभी आप भीड़ देख रहे हो ना? 37 कौम अच्छा 33 कौम के साथ है, पुलिस भी साथ है, डिपार्टमेंट पूरा। भाषण सुनाने भाषण सुनन वोट दे पान को नहीं वोट देंगे दीजिए वोट। वोट क्यों नहीं वो क्यों दो वोट वो देख लिया हाँ पटा देंगे जरूर। इनको नहीं दे रहे, इनके काम को दे रहे। उन्होंने विकास का काम किया, वो उन्होंने काम किया, उनको दे। कौन जीत रहा है? यूनुस खान कैसे? पब्लिक को देखते हुए और रैली को देखते हुए। पब्लिक को देख के त्रिकोणीय मुकाबला होगा, एक तरफा होगा? त्रिकोणिया नहीं है, एक तरफा। एक तरफा कौन होगा टक्कर यूनुस खान की? यूनुस खान के टक्कर में चेतन साहब होंगे। चेतन साहब हो गए। आपकी क्या राय है? आपकी राय? अटके आया वोट दे बनाया हाथ छोड़ लगे वोट जीता पाया जीते बनाया मुझे। हाय नाम आपनो? सुकाराम सुकाराम जी। सुकाराम जी काय मुद्दा पर वोट दे रहे हो यूनुस खान ने? ये काम किया काम किया है इनको। काम किया विकास के कारण हो तो गेलो साहब तो थाने फोन ही दियो लो, राशन भी देवे तो बढ़िया को नहीं बे? कौन बढ़िया नहीं ठीक है सही। अच्छा